ये टाटा टियागो गाड़ी है डीजल। ये गाड़ी में स्टार्टिंग ट्रबल है, तो ना ही ये गाड़ी क्रैंक ले रही है ना तो चालू हो रही है। तो इसमें सबसे पहले इग्निशन ऑन करने पर हम मैं चेक कर रहा हूँ तो इसके अंदर जो है एफ मोड लिखा हुआ आ रहा है मीटर में, और जो इसके अंदर जो ताले वाली लाइट रहती है इमो की वो नहीं जा रही। उसके बाद मैंने इसका डैशबोर्ड खोला और इसको वायरिंग चेक करा तो इसकी जो है वायरिंग कट है यहाँ पर, जो मैंने वायरिंग कतर दिया। उसके बाद मैं वायरिंग को सही कर देकर गाड़ी को वापस से चालू करके देखता हूँ। तो अब जैसे देखते हो लाइट चले गई मीटर में से सब सारे, और एफ मोड भी हट गया। अभी मैं गाड़ी का सेल्फ मारता हूँ तो गाड़ी चालू हो गई।